गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। नाउ बेटा लेट्स कंटिन्यू विद द चैप्टर पॉलीनोमियल्स एक्सरसाइज 2.5। वी हैव डन यस्टरडे 13 क्वेश्चंस। राइट, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 इज विदाउट एक्चुअली कैलकुलेटिंग द क्यूब्स फाइंड द वैल्यू ऑफ द फॉलोइंग। नाउ लुक हियर ऑन द बोर्ड बच्चे, 14 क्वेश्चन, फर्स्ट पार्ट इज -12³ + 7³ + 5³। नाउ द क्वेश्चन इज वी डोंट हैव टू सॉल्व इट, वी आर नॉट हियर टू फाइंड द क्यूब ऑफ 12, क्यूब ऑफ 7, क्यूब ऑफ 5 एंड देन ऐड। If you will do in that way, you will not get any mark for the question. We have to apply here the identity and then we have to tell what is its value. Now look here on the board. In question number 13, it is written that if x plus y plus z is 0, then x cube plus y cube plus z cube is 3xyz. This is also one of the identity type which is used in order to solve the question. Ki agar x plus y plus z, 1 minute. I hope it is visible clearly now. So beta, if x plus y plus z is 0, then x cube plus y cube plus z cube is equal to 3xyz. Now, ये आपका है x, ये y, ये z. आपने देखना है कि क्या x plus y plus z 0 है. Now, -12 + 7 + 5. It is what? -12, 7 + 5, 12. It is 0. आप ये पहले करोगे. ये वाला step पहले. -12 + 7 + 5 = 0. फिर उसके बाद ये यूजिंग दिस वी कैन से ये हमने यूज किया. सो देयर फोर इज इट क्लियर. सबसे पहले ये शो करोगे 0, फिर ये कि इफ x plus y plus z is 0 then it is equal to this. This implies -12³ + 7³ + 5³. ये किसका किसके बराबर होगा? 3xyz means 3 × -12 × 7 × 5. So we'll solve it and we will get the answer. Note down. -12 + 6 = 0. Yes, cover mode. मैम नीचे क्लियर नहीं आ रहा. मैम नीचे क्लियर नजर नहीं आ रहा. मैम कैमरा थोड़ा नीचे करना. मैम नोट नहीं हो पा रहा. मैम ओके. मैम थैंक यू. मैम Now, similarly, second part, same hai. 28 + -15 + -13. It will be 0. So therefore, it's unke cube ka answer kya hoga? 3 × 28 × -15 × -13. So that you are going to do yourself. Next question. Give possible expressions for the length and breadth of each of the following rectangles in which areas are given. Question number 15. Area given aapko 25a² - 35a + 12. Hame kya batana hai? We are here to tell which is the length, which is the breadth. Length, arre ek.
this is the area we have to find the length and breadth. So what is this? This is the quadratic polynomial. We will solve it. And sum is minus 35. Product is 25 into 12. ₹300 is the product, right? So now which will be the two numbers whose product is 300 and sum is minus 35? 300 se banayenge factors 5 tens are 10 1. Ab dekho hai koi number aise 20 and 15? No. Who will tell? Can anyone? Yes, Laksh. Ma'am, 15 and 12. Huh? 15 and 12. 15 and 12. Okay. 12. 15 and 12. 15 and 12. Okay. 15 into 12 is 15 and 12 कैसे हो सकता बच्चे? 15 and 20. 15 and 20 होगा. Yes ma'am. Sorry. 20. 5 threes are 15. 10 twos are 20. So two numbers will be minus 15 and minus 20. Minus 15 minus 20 is minus 35. दोनों का product कितना है? 300. अब इसको लिखेंगे 25 a square minus 15 a minus 20 a plus 12. 5 common, 1 a is common. Then 5 fives are 5 a minus 3. यहां से क्या common है? 4. 4 fives are 20, 4 threes are 12. 5 a minus common है तो ये plus minus बन जाएगा. 5 a minus 3, there 4. We are left with 5a minus 3 and 5a minus 4. दो binomial हमारे पास आ गए. इनमें से किसी एक को length लिख दो, किसी को भी breadth. जरूरी नहीं है ये length ये breadth. कोई भी एक length. Therefore, length is 5a minus 3. Breadth is 5a minus 4. Okay. Similarly, you have to do the second part. In the second part, again, quadratic polynomial is given. Solve karoge, you will get two brackets. One will be the length, another will be the breadth. Any doubt? Yes, Dhiren. Ma'am, if it is a cubic polynomial, quadratic polynomial, then it would be having three brackets. If it is cubic polynomial, then it will be three. Honge, ek length and then one five. Term will be volume. Haan, it will be volume. Yes. Wo aage hai kuch. Okay. Next question, dekho. अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है, वॉल्यूम गिवन है, बट जरूरी नहीं है कि क्यूबिक पॉलिनोमियल गिवन है, उसमें भी क्वाड्रेटिक है. 3x स्क्वायर माइनस 12x, लुक हियर ऑन द बोर्ड एंड द क्वेश्चन इज व्हाट आर द पॉसिबल एक्सप्रेशंस फॉर द फाइंडिंग द डाइमेंशंस ऑफ द क्यूबॉइड हुज वॉल्यूम आर गिवन बिलो. क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्या होता है? l into b into h. लेट लेट आते हैं ना बच्चे, इतना भी देखो पढ़ाना क्या है, एडमिट ही करते रहो बस. फ्रॉम टुमारो इफ एनीवन विल कम आफ्टर मींस 8:30 पे पीरियड है ना, 8:40 के बाद कोई आएगा, आई एम नॉट गोइंग टू एंटर दैट चाइल्ड इन द क्लास. और आपको अगर लग रहा है कि मैं ऐसे ही बोल रही हूँ तो फिर कल से देख लेना लेट आकर, जब मर्जी आती है. आप क्लास में आ रहे हो 20 मिनट्स लेट, 15 मिनट्स लेट, 25 minutes late also.
look here. 3 ones are 3, 3 fours are 12. Ek 3 common aayega, ek x common. Yahan se kya bacha? X minus 4. Fine. Ab aage kuch nahi ho sakta. Ye kya hai? 3 multiply by x multiply by x minus 4. Yehi hai. Iska matlab ye length, ye breadth, aur ye height. Simple. किसी को भी एल ले लो, किसी को बी, किसी को भी एच. ठीक है बेटे. सेकंड पार्ट. ट्वेल्व के वाई स्क्वायर प्लस 8 के वाई देखो बेटा, नाउ इन ऑल द थ्री टर्म्स वी हैव के, वी विल टेक के कॉमन. 12y² + 8y - 20. अब इसके आगे आप खुद करोगे. नाउ दिस इज द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल. एक आपके पास आ जाएगा के, एक ब्रैकेट जो के है दैट विल बी एल. इसमें दो ब्रैकेट आएंगी. क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल अभी हमने सॉल्व किया है, वी गेट टू ब्रैकेट्स. ठीक है, एक होगी ब्रेथ और एक होगी हाइट. ठीक है, जो के है दैट इज द थर्ड थिंग. विद दिस वी हैव फिनिश्ड आवर चैप्टर पॉलिनोमियल्स. एनी डाउट टू एनीवन यू कैन आस्क. Fine. Now, beta, we are going to start the next chapter, that is chapter number 5, Introduction to Euclid Geometry. Everyone open page number 78, and I'm going to share one PPT with you in which there is written about the Euclid chapter, jo book mein hai. Theek hai, wahan se read karo. 1 minute. See now. This is Euclid geometry. In, I hope it is visible to you all. सी बच्चे, यूक्लिड ज्योमेट्री, ज्योमेट्री मींस जियो, जियो से अर्थ, मैट्रीन टू मेजर. दिस इज द जनरल इंट्रोडक्शन. वी आर नॉट कंसर्न्ड विद दिस. कम फर्दर, हियर इट इज. यूक्लिड हैज लिस्टेड 23 डेफिनेशंस. दीज आर सर्टेन पॉइंट्स व्हिच यू नीड टू नो, व्हिच समटाइम्स आर यूज्ड इन आवर क्वेश्चंस. And you have done already this in your previous classes. A point is that which has no part. What is a point? A point is dimensionless. Uska koi part nahi hota, koi length nahi hoti, koi breadth nahi hoti, koi height nahi hoti. A point is dimensionless. This also you can write. It has no length, no breadth, no height. Second point, a line is breadth less length. A line is breadthless length. Means एक line है वो sleek सी line होती है, उसकी कोई breadth नहीं होती. Fine. Next, the ends of a line are points. The ends of a line. अगर कोई line है, वैसे हमें पता है कि line can
हैज नो एंड पॉइंट. लेकिन अगर हम किसी लाइन का पार्ट लेते हैं जिसको हम लाइन सेगमेंट बोलते हैं, अगर किसी लाइन का एंड है तो उसको हम क्या बोलते हैं, पॉइंट्स, एंड दैट इज फर्दर नोन एज अ लाइन सेगमेंट. ओके, नेक्स्ट, अ स्ट्रेट लाइन इज अ लाइन विच लाइज इवनली विद इन द पॉइंट्स ऑन इटसेल्फ. व्हाट डज इट मींस, वी ड्रॉ सो मेनी पॉइंट्स, एक सीधी सीधे सीधे हम कितने सारे पॉइंट्स लगा दें और वो सारे पॉइंट्स को ज्वाइन करेंगे, वी विल गेट अ स्ट्रेट लाइन. सो हाउ वी गेट अ स्ट्रेट लाइन, बाय ज्वाइनिंग द पॉइंट्स. अ स्ट्रेट लाइन इज अ लाइन विच लाइज इवनली विद द पॉइंट्स ऑन इटसेल्फ, मींस देयर आर इनफाइनाइट पॉइंट्स ऑन अ स्ट्रेट लाइन. नेक्स्ट पॉइंट, अ सरफेस इज दैट विच हैज लेंथ एंड ब्रेथ ओनली. अ प्लेन सरफेस, 2D सरफेस, प्लेन सरफेस है, जैसे हमारा टेबल हो गया, हमारी बुक हो गई, उसका जो सरफेस है, सरफेस का हमेशा क्या होता है, लेंथ और ब्रेथ, नो हाइट. नेक्स्ट इज द एजेस ऑफ अ सरफेस आर लाइन, जैसे रेक्टेंगल है बेटे, एक पेज है, सिंपल पेज का लेंथ है, ब्रेथ है, दैट इज अ सरफेस, और जो उसके एजेस है, एजेस मींस जिससे वो बना है, वो क्या होती है, लाइंस होती है, कर्व नहीं होता, लाइंस होती है. नेक्स्ट पॉइंट, अ प्लेन सरफेस इज अ सरफेस विच लाइज इवनली विद स्ट्रेट लाइंस ऑन इटसेल्फ. सेम है कि जो प्लेन सरफेस है वो क्या होता है, स्ट्रेट लाइन से जो बना हो. फाइन, नाउ 1 मिनट. नाउ रेज योर हैंड बेटा, वॉज आई, इट वॉज विजिबल टू यू, क्लियर था इतना? मैम वो जो आपने लास्ट वाली फोटो दिखाई थी, एक मिनट दोबारा शेयर कर दो मैम, मैं स्क्रीनशॉट लेना था. बुक में लिखे हुए हैं आदित्य, यू कैन सी इन योर बुक ऑन पेज नंबर 90. ये कुछ नया नहीं था जो मैंने आपको वहां से दिखाया है, ठीक है? ओके ओके मैम. It was. It is all written in your book on page number 80. और क्या है? हाँ जी, ये कौन है बच्चे? लक्ष्य बोलो. धीरेन. मैम, do we have to write this in pen or book? Speak loudly, धीरेन. मैम, do we have to write this in pen or book? Yes, yes, you have to write. ये वाले नहीं लिखने, आगे लिखवाती हूँ, exam और postulate. These you don't need to write. This is just for the understanding. ठीक है, चलो आगे पढ़ेंगे अब. ये देखो, ये क्वेश्चन भी आता है समटाइम्स एग्जाम में. मैं एक मिनट, अब ये पीछे बाद में आएंगे. आफ्टर दीस जनरल पॉइंट्स स्टूडेंट्स, इन दिस चैप्टर व्हाट वी हैव यूक्लिड्स एक्सियम्स एंड यूक्लिड्स पोस्टुलेट्स. हमारे पास क्या है, कुछ यूक्लिड इज अ मैथमेटिशियन, ठीक है, उसने कुछ एक्सियम्स दिए और कुछ क्या दिए, पोस्टुलेट्स. दीज आर द टू टर्म्स. Now, what is the difference between axiom and postulate? सबसे पहले ये देखो. Euclid assumed certain properties which are actually obvious universal truths and divided them into two types. He observed certain things जो कि universal truth है, ठीक है, और उसको उसने दो categories में divide कर दिया. एक category बना दी postulate, एक बना दी axiom. One minute.
ठीक है, अब देखो नाउ व्हाट आर पोस्टुलेट्स द अजम्पशंस स्पेसिफिक टू ज्योमेट्री. पोस्टुलेट्स वो होते हैं जो यूजुअली हमारे ज्योमेट्री पे अप्लाई का होता है, ज्योमेट्रिकल टॉपिक्स पे अप्लाई होते हैं. एंड व्हाट आर द एक्सियम्स, द अजम्पशंस यूज्ड थ्रू आउट मैथमेटिक्स एंड नॉट स्पेसिफिकली लिंक्ड टू ज्योमेट्री. ये जरूर जो पोस्टुलेट्स हैं वो सिर्फ ज्योमेट्री पे अप्लाई होते हैं, और जो एक्सियम्स हैं दे आर जनरल अप्लाइड ऑन ऑल द मैथ्स, नॉट जरूरी नहीं है कि सिर्फ ज्योमेट्री पे अप्लाई हो. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस यू नीड टू नो. इसका चाहे आप अगर फोन पे कर रहे हो यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस थिंग, ठीक है, और जो स्क्रीनशॉट लेता है वो ग्रुप में भी भेज दे इसका लेकर. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन पोस्टुलेट एंड एक्सियम. फाइन, आगे देखेंगे. नाउ वी विल स्टडी व्हाट आर एक्सियम्स. नंबर वन, दीज एक्सियम्स बच्चे, इट इज रिटन इन योर बुक ऑल्सो, पेज नंबर 81, ठीक है. तो आपने ये सारे एक्सियम्स अपनी नोटबुक में लिखने हैं. यूक्लिड्स एक्सियम नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, ऐसे करके. लेट अस डिस्कस. थिंग्स विच आर इक्वल टू द सेम थिंग आर इक्वल टू वन अनदर. ये सारा इसमें क्लियर है, इसलिए बोर्ड पे लिखने की जरूरत नहीं है. बोर्ड पे देख, यहाँ देखो, इफ ए इज इक्वल टू सी एंड बी इज इक्वल टू सी देन ए इज इक्वल टू बी. अगर ए सी के बराबर है, बी भी सी के बराबर है, देन ए इज इक्वल टू बी. थिंग्स विच आर इक्वल टू द सेम थिंग आर इक्वल टू वन अनदर. फाइन. नेक्स्ट, इफ यू पीपल आर हैविंग एनी डाउट बेटा, तो ये जब डिस्कस करने के बाद आई विल कम टू यू, तब पूछना. Next is, if equals are added to equals, the whole are equal. This is but obvious, ठीक है? There are two students, they are having five chocolates. If I give two chocolates to one and two chocolates to another, दोनों के पास 7-7 हो जाएंगे. अगर दो चीजें equal हैं, उसमें हम equal चीज add करते हैं, तो the result will be equal. The whole are equal. See here, the A is equal to B, C is equal to D. Then A, मतलब आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि A plus C is equal to B plus C. इन्होंने क्या किया, A plus C is equal to B plus D because C and B, D are equal. Fine? You can write like this also. A plus C is equal to B plus C. That if equals are added to equals, the whole are equal. Next point. If equals are subtracted, same, उसका reverse है, five chocolates हैं, दो दो दोनों से ले ली, दोनों के पास कितनी बच जाएंगी, 3. If equals are subtracted from equals, the remainders are equal. ये word ध्यान रखना है. Added वाले में whole are equal, subtracted वाले में remainders are equal. Next बेटा, things which coincide with one another are equal to one another. मतलब जो चीजें coincide करते हैं, जैसे आप congruent triangles करते हो. एक ट्राइंगल के ऊपर दूसरा ट्राइंगल, वो कॉन्ग्रुएंट कब है, जब वो कोइंसाइड करते हैं, मतलब पूरा एक दूसरे पे ओवरलैप करते हैं. तो जो चीजें कोइंसाइड करती हैं या ओवरलैप करती हैं, दैट आर इक्वल टू ईच अदर. नेक्स्ट इज, द होल इज ग्रेटर देन द पार्ट. ऑब्वियसली देयर इज अ पिज्जा, 8 स्लाइसेस, ठीक है, देन 2 स्लाइसेस is smaller than the full pizza. तो जो होल है, मतलब जो पूरी चीज है, that is greater than the part. वो उसके portion से बड़ा होगा. But of this, next, things which are double of the same things are equal to one another. If two things are equal, जैसे मान लो A is equal to B, मैं दोनों को double कर दूंगी, 2A is equal to 2B. अगर हम किसी चीज का double कर देते हैं, तो वो आप अगर पहले इक्वल है दो चीजें, दोनों को डबल कर देंगे तो डबल भी इक्वल ही होंगे. द थिंग्स दैट आर हाफ सेम है, अगर दो चीजें इक्वल हैं, दोनों को इक्वल हाफ कर देंगे तो जो बच्चा आएगा वो भी इक्वल होगा. नाउ व्हाई वी आर डूइंग, आप कहोगे ये तो बहुत सिंपल चीजें हैं. दीज आर सर्टेन एक्सियम्स बेटा विच आर यूज इन अवर क्वेश्चंस इन ऑर्डर टू सॉल्व. आगे हमारे पास एक्सरसाइज में क्वेश्चंस है जिसमें हमने कुछ प्रूव करना है. तो प्रूफ करने के लिए आपके पास ये एक्सियम्स, वो जब प्रूफ करना है उसमें एक्सियम लगाना है कि हाँ जी हमने ये प्रूफ किया है, कौन सा एक्सियम लगा के.
ठीक है. नाउ आई विल कम बैक टू यू. Now, axioms we have discussed. ये पता नहीं speed trial. अब ये देखो. Now there are next is Euclid's five postulates. जो postulates है ना बेटा ध्यान से सुनिए मेरी बात. इसमें लिखा है ना postulate one, postulate two, postulate three. ये जो postulate है मतलब ये जो statements हैं जैसे postulate one है. But let's read. A straight line may be drawn from any one point to another point. This is postulate one. Paper में ऐसे आ जाता है कई बार. Write the postulate one and postulate two. So the statement, जो पहली statement है, it is fixed. मतलब इसको हम postulate one बोलेंगे. Second वाले को postulate two. But it is not for the axioms. जैसे एक्सियम में आपको लिखा हुआ है 1 2 3 4 5 6 वो एक जनरल ऑर्डर है. एक्सियम का कोई पर्टिकुलर नंबर नहीं है. कोई भी एक्सियम ऊपर लिख सकते हैं कोई भी एक्सियम नीचे. एक्सियम अगर आपने मेंशन करना है यू हैव टू राइट फुल एक्सियम. पोस्टुलेट अगर आपसे पूछा जाए एमसीक्यू में अ स्ट्रेट लाइन मे बी ड्रॉन फ्रॉम एनी वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट विच इज दिस पोस्टुलेट 1 2 3 4 सो फॉर दैट यू शुड नो कि ये हमारा पोस्टुलेट वन है. I hope you are getting. So what is the postulate one? A straight line may be drawn from any one point to another point. ठीक है? ये जो एक लाइन है वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक बनती है. ऐसे ही जो आपके पास एक्सियम गिवन है ना बुक में एक और एक्सियम है पेज नंबर 82 पे अगर आप देख सकते हैं एक्सियम 5.1. Given two distinct points, there is unique line that passes through them. It is related to postulate one. इसमें आपने कुछ टेंशन नहीं लेनी कुछ कंफ्यूजन वाला नहीं है. सिर्फ आपने क्या करना है एक्सियम्स लर्न करने हैं और पोस्टुलेट्स लर्न करने हैं. ठीक है बाकी कुछ कंफ्यूजन नहीं है इसमें. एक दूसरे के साथ लिंक्ड है और ये चीजें बहुत सिंपल है कि एक स्ट्रेट लाइन है वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक बनती है. ठीक है नेक्स्ट पोस्टुलेट A terminated line can be produced indefinitely. What is a terminated line? What is a terminated line? It is better जैसे हम एक वो लेते हैं. There is a line. Fine. We take its part. जिसको जिसके दो end points हैं. अगर किसी लाइन सेगमेंट है जैसे दो एंड पॉइंट्स है उसके हम उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं. यस ऑब्वियसली वी कैन प्रोड्यूस इट. फाइन बिकॉज इट इज अ पार्ट ऑफ लाइन एंड वी कैन प्रोड्यूस उसको हम चाहे अपनी मर्जी अगर हम उसको एक्सटेंड करना चाहें तो हम कर सकते हैं. सो अ टर्मिनेटेड लाइन कैन बी प्रोड्यूस इनडेफिनेटली जितना मर्जी. थर्ड पोस्टुलेट अ सर्कल कैन बी ड्रॉन विद एनी सेंटर एंड एनी रेडियस. ऑब्वियसली नेक्स्ट पोस्टुलेट All right angles are equal to one another. Right angle means 90, बाद दूसरा भी 90. So all right angles are equal to one another. Next is beta postulate 5. ठीक है? Now as the time is about to over, so आपको बस इतना बताऊंगी ये postulate सारे axioms और सारे postulates आप अपनी notebook में लिख लेना. Postulate 5 I will explain tomorrow. Fine. कुछ पूछ बेटा. Bell has gone. Any doubt to anyone?